फ्रेंड्स, स्वागत है आपका ASITI जॉब में। दोस्तों, एक न्यू कैंपस के साथ मैं फिर से यहाँ पे उपस्थित हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, सुब्रोज लिमिटेड में फिर से रिक्वायरमेंट आ चुकी है। इससे पहले मैं जो वीडियो बनाया था उसमें काफ़ी बच्चे सेलेक्ट हुए और आज वो सुब्रोज कंपनी में जॉब कर रहे हैं। काफ़ी ईमेल्स और इंस्टाग्राम पर मैसेज करके जब वो कमेंट्स करते हैं कि सर मेरा इसमें सिलेक्शन हो गया, तो काफ़ी खुशी मिलती है कि हमारे वीडियो से, हमारे चैनल के माध्यम से हम काफ़ी लोगों की मदद कर पा रहे हैं जो कि फ्री में जॉब मिल रही है लोगों को। ठीक है, और ASITI जॉब हमेशा तत्पर है आपको जॉब दिलाने के लिए। कोई भी आपसे पैसे की डिमांड करता है तो आपको पैसे नहीं देने हैं। ASITI जॉब चैनल के माध्यम से यदि आप जुड़े रहेंगे तो आपको फ्री में जॉब प्रोवाइड हो जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं सुब्रोज कंपनी के बारे में कि कौन कौन से बच्चे इसमें शामिल हो सकते हैं और कैसे आपका इसमें सिलेक्शन होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, कंपनी ने में दिया गया है सुब्रोज लिमिटेड मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स ऑफ ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनिंग सिस्टम IMT मानेसर गुड़गांव। पिन कोड है 122050 हरियाणा। ये जो कंपनी है IMT मानेसर की है और ये ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनिंग सिस्टम्स बनाती है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये 4 व्हीलर गाड़ी के AC बनाती है। ऑर्गेनाइजेशन देख सकते हैं दिया गया है, ऑर्गेनाइजिंग में वॉक इंटरव्यू ड्राइव फॉर पॉलिटेक्निक डिप्लोमा होल्डर्स, यानी कि जो ये रिक्वायरमेंट निकाली गई है पॉलिटेक्निक डिप्लोमा वालों के लिए निकाली गई है। जो कैंडिडेट डिप्लोमा से हैं उनके लिए अच्छा मौका है सुब्रोज लिमिटेड में जॉब करने का। सुब्रोज में जल्दी रिक्वायरमेंट आती रहती हैं, तो यदि आप इच्छुक हैं सुब्रोज लिमिटेड में जॉब करने के लिए तो जा करके यहाँ पर इंटरव्यू दे सकते हैं। तो क्वालिफ़िकेशन में मैं आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं पॉलिटेक्निक डिप्लोमा दिया गया है। एलिजिबल जो ब्रांच है इसके लिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग, प्रोडक्शन, ऑटोमोबाइल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, प्लास्टिक एंड RAC की जो ब्रांचेज हैं वो इसमें एलिजिबल होंगे। पास आउट ईयर की बात करें तो देख सकते हैं 2018, 2019, 2020 एंड 2021 ऑल्सो एलिजिबल हु हैव नॉट कम्प्लीटेड 3 अप्रेंटिसशिप। तो वही कैंडिडेट इसमें अप्लाई करेंगे जिसका अप्रेंटिसशिप नहीं हुआ है। ठीक है, जिसका अप्रेंटिसशिप क्लियर हो गया है यानी कि हो चुका है, वो कैंडिडेट इसमें नहीं जाएंगे। इसमें ये बोला गया है कि आपका अप्रेंटिसशिप नहीं होना चाहिए। यहाँ पे एज की क्राइटेरिया की बात करें तो देख सकते हैं 18 से 25 वर्ष के जो बच्चे हैं वो इसमें शामिल हो सकते हैं। मिनिमम आपका हाई स्कूल में, यहाँ पे डिप्लोमा में दिया गया है 60% होना चाहिए। वैसे मैं बता दूं आपको, हाई स्कूल में आपका 50% होना ज़रूरी है। ठीक है, डिप्लोमा में यहाँ पे परसेंटेज दिया गया है लेकिन हाई स्कूल में नहीं दिया गया है। तो मैं आपको बता दूं हाई स्कूल में 50% होना चाहिए। रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स में आप देख सकते हैं डिप्लोमा मार्कशीट, ऑल सेमेस्टर ईयर, और यहाँ पे मेंशन किया गया है डिप्लोमा सर्टिफिकेट, प्रोविजनल सर्टिफिकेट, और तीसरे कॉलम में दिया गया है 10th 12th मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट। जो इसमें डॉक्यूमेंट्स दिए गए हैं ये बहुत ही ज़रूरी कागजात हैं, ये आपके पास होने ज़रूरी हैं। यदि आपके पास इसमें से कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं रहता है तो आपकी ज्वाइनिंग नहीं दी जाएगी। और यहाँ पे देख सकते हैं आधार कार्ड, पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो आपके पास होने चाहिए 10, और यहाँ पे मेंशन किया गया है कॉपी ऑफ कैंसिल चेक या पासबुक आपके पास होना ज़रूरी है। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। इंटरव्यू टाइम एंड डेट की बात करें तो देख सकते हैं 30/4/2021 फ्राइडे, यानी कि 30 अप्रैल को ये इंटरव्यू होना है। तो यदि आप इच्छुक हैं सुब्रोज लिमिटेड में तो जा कर के इसमें इंटरव्यू दे सकते हैं। रिपोर्टिंग टाइम सुबह के 8:30 बजे दिया गया है। इंटरव्यू वेन्यू का देख सकते हैं, यानी कि जो इंटरव्यू है वो कंपनी गेट की भर्ती द्वारा है। तो यहाँ पे कंपनी का जो एड्रेस है सुब्रोज लिमिटेड, प्लॉट नंबर 395 396 सेक्टर 8 IMT मानेसर गुड़गांव 122050 हरियाणा। यानी कि गेट भर्ती है, आपको गेट पर जाना है 30/4/2021 को, यानी 30 अप्रैल को, और जाकर के वहाँ पे ऑफलाइन इंटरव्यू आपको दे देना है। इसके लिए कोई भी आपको रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, इसके लिए कोई भी मोबाइल नंबर प्रोवाइड नहीं किया गया है। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पर काफ़ी पसंद आई होगी। ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए प्लेसमेंट की जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।